Hi friends, welcome to IBS Academy. We are trying to provide best online learning platform for all the life science students, those who are eager to prepare for different type of competitive examinations since last 5 years. Up to now, we have uploaded many free lectures on different subjects of life sciences like developmental biology, methods in biology, applied in biology. Today I am going to discuss about one of the important topic of developmental biology, that is specification. Mainly we will discuss about the type of specification, and one of the type we will discuss in this types of specification, that is autonomous specification. In the previous video we discussed about what is meant by specification. Specification is the process by which cells, they decide what to become in future. Cells on the basis of intracellular content or on the basis of their position in the embryo, they decide their fate, and this whole process of taking a decision is called a specification. On the basis of criteria, specification can be divided into three categories. On what basis cells they are taking the decision कि आगे चलकर क्या बनना है, इसका decision किस basis पर cells लेते हैं, इसके basis पर हम specification को तीन अलग अलग categories में divide कर सकते हैं. First type of specification is known as autonomous specification. In this case, mainly the cells on the basis of intracellular content, which is normally called as cytoplasmic determinants. So on the basis of intrinsic factors, or we can say that cytoplasmic determinants, cells they decide their fate. This type of specification where cells they decide the fate on the basis of cytoplasmic determinant present in them, this is called as autonomous specification, because here there is no need of any signal from the neighboring cells, any signal from the environment. That's why called as autonomous specification. Another specification in which actually cells they decide what to become in future, आगे चलकर क्या बनना है, इसका decision cells जब environment या position के basis पर या extracellular signals के basis पर लेते हैं. So when the extracellular signals obtained from neighbors decide the fate cell, such type of specification is called as conditional specification. Because why it is called as conditional? Because cells they become as per their position in an embryo. Okay, embryo mein cells ki position kya hai, surrounding mein kis type ke signals present hai, surrounding mein kis type ke cells present hai, us basis per cells आगे चलकर क्या बनना है ये डिसाइड करते हैं, इसी वजह से इसे कहा जाता है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन. थर्ड टाइप ऑफ स्पेसिफिकेशन इज अ सिंसिटियल टाइप ऑफ स्पेसिफिकेशन, या इट कैन बी कॉल्ड एज सिंकिशियल टाइप ऑफ स्पेसिफिकेशन. इट इज एक्चुअली अ हाइब्रिड टाइप ऑफ स्पेसिफिकेशन. इट मीन्स इट इज बेस्ड ऑन इंट्रिंसिक फैक्टर ऑफ साइटोप्लाज्मिक डिटरमिनेंट एज वेल एज एनवायरमेंट. इट इज एक्चुअली अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू स्पेसिफिकेशन, दैट इज ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन एंड कंडीशनल स्पेसिफिकेशन. Sensitial specification we'll discuss in incoming videos, that it generally occur in insects, but in today's video mainly we are focusing on the autonomous specification. We'll discuss what is meant by autonomous specification, how does autonomous specification take place, in which organisms it will occur, and what is the time period during which a specification generally occur, what kinds of requirements are there, and what are the properties of autonomous specification, that we'll discuss. Autonomous specification is the process of specification which actually depends on cytoplasmic determinants. So yahan par jo cells future mein kya banenge depend hota hai in cells mein jo cytoplasmic determinants hai. What kind of cytoplasmic determinants are there? Cytoplasmic determinants may be proteins, they may be mRNA, or they may be regulatory RNA.
किस टाइप के साइटोप्लाज्मिक डिटरमिनेंट्स है, इसके बेसिस पर आगे चलकर सेल का फेट डिसाइड होता है, इसे कहा जाता है ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन. इट मींस हियर डिसीजन इज बेस्ड ऑन द टाइप ऑफ साइटोप्लाज्मिक डिटरमिनेंट. इफ वी चेंज द साइटोप्लाज्मिक डिटरमिनेंट द डिसीजन विल बी चेंज्ड, द फेट विल बी चेंज्ड. जायगोट और सिंपली द एग, बिफोर द फर्टिलाइजेशन the egg has different type of cytoplasmic content which is not equally distributed. Like here there are different type of mRNA or proteins, they are present in the egg before the fertilization. So you can draw different type of proteins here. Yahan par alag alag types ke protein draw kiye ja rahe hain. So these are the proteins which are distributed unequally. So this, there are four kinds of proteins. जो black dots में दिखाए गए जो proteins है, so these are actually the protein A. जो blue dot में दिखाए जो proteins है, we can call it as the protein B. There are some proteins that are shown in the green dots. This is a protein C. And some proteins that are shown in the red dots. This is called as protein D. अंडरस्टैंडिंग के लिए हम यहाँ पर चार प्रोटीन का एग्जांपल ले रहे हैं. साइटोसोल ऑफ एग इज नॉट सिमेट्रिक, सिमेट्रिक और होमोजेनस, इट इज हेटरोजेनस. अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साइटोप्लाज्मिक कंटेंट इज देयर. फर्टिलाइजेशन होने के बाद कई सारे स्पेसीज है जिनमें यह साइटोप्लाज्मिक कंटेंट जो होता है इनकी जगह चेंज हो सकती है, लेकिन फिर भी इवन इन जायगोट, जायगोट बनने के बाद भी, सो दिस इज जायगोट. Even in zygote, the distribution of cytoplasmic content is not homogeneous. जैसे यहाँ पर proteins हैं, जो upper side में proteins दिखाई दे रहे हैं, लेकिन lower side में cytosol में ये proteins present नहीं हैं. There are some proteins they are present on the lower side only, but not in the upper. और कुछ proteins हैं जो upper side में present हैं, लेकिन lower side में present नहीं हैं. ओके, जैसे कि यहाँ पर जो प्रोटीन ए प्लस बी जो है अपर साइड में प्रेजेंट है, और जो मेनली प्रोटीन सी प्लस डी जो है लोअर साइड में प्रेजेंट है. सो देयर इज अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रोटीन. नाउ आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ जायगोट, जायगोट अंडरगो द क्लीवेज. फर्स्ट जो क्लीवेज होता है मेरिडियनल क्लीवेज होता है, वर्टिकल क्लीवेज होता है, टाइप ऑफ क्लीवेज आकर इट लीड टू फॉर्मेशन ऑफ टू डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स. अब तक एक ही साइटोसोल में चार प्रोटीन थे, अब यहाँ पर दो सेल्स बन चुके हैं. अब एज सेल डिवीजन द प्रोटीन्स आर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. जो भी प्रोटीन्स थे अब यहाँ पर भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन इनका देखा जा रहा है. सो एज देयर वाज अ वर्टिकल टाइप ऑफ और मेरिडियनल टाइप ऑफ डिवीजन, ऑल द टू सेल्स और बोथ द टू सेल्स दे कंटेन ऑल टाइप्स ऑफ फोर प्रोटीन्स सेम अमाउंट. सभी चार टाइप के प्रोटीन हर एक सेल में है. एज द प्रोटीन कंटेंट सेम है, सेल डिवीजन ऐसा सेल डिवीजन जिसमें साइटोसोल इक्वली दो सेल्स में डिवाइड होता है, इस टाइप के सेल डिवीजन को जनरली सेल डिवीजन कहा जाता है. नॉर्मली किसी भी ऑर्गेनिज्म में, एनिमल्स में, फर्स्ट जो सेल डिवीजन होता है सिमेट्रिक होता है, दिस इज अ मेरिडियनल. उसके बाद नेक्स्ट सेल डिवीजन में भी इक्विटोरियल हॉरिजॉन्टल टाइप ऑफ सेल डिवीजन, फॉर्मेशन ऑफ फोर सेल्स. यहाँ से अब चार सेल्स बनेंगे, सो दैट लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ फोर सेल्स. और चार सेल्स में दो सेल्स ऐसे हैं जिनमें मेनली दो प्रोटीन्स भी पाए जा रहे हैं, सो दैट आर टू मेजर प्रोटीन्स. सो दिस इज वन सेल, दिस इज अनदर सेल. इनके पास जेनेटिक कंटेंट या न्यूक्लियर कंटेंट सेम है, लेकिन अमाउंट प्रोटीन और टाइप्स ऑफ इन द ऑल सेल्स. कुछ सेल्स है जिनके पास सिर्फ ए और बी प्रोटीन्स प्रेजेंट है, कुछ सेल्स है जिनके पास सी एंड डी प्रोटीन्स प्रेजेंट है लेकिन ए एंड बी नहीं है. सॉल्यूशन इन विच साइटोसोलिक कंटेंट इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, इस टाइप के जो सेल डिवीजन को कहा जाता है सिमेट्रिक टाइप ऑफ डिवीजन.
when there is an asymmetric cell division, cytoplasmic determinants, they get unequally distributed in the cells. In those cells mein C plus D type ke protein hai jo transcriptional factor kaam karenge. Upper side ke jo do cells hai, in dono mein A plus D type ke proteins hai jo transcriptional factors ka kaam karenge. Aur hume pata hai ki cells mein genetic content same hai, genome same hai, genes ke type same hai, genes ki number same hai. Lekin in do cells mein alag type ke genes express honge, in do cells mein alag type ke genes express honge. So now, what kind of genes are expressed that depend on cytosolic content of the cell. यहाँ पर A and B present है, यहाँ पर दूसरे types के genes present express होंगे और यहाँ पर C and B present होने के कारण अलग genes express होना start होंगे. So as there is a different set of gene expression, set of genes expressed they are different, and here the set of genes they are expressed they are different. Different set of genes express हो रहे हैं, इसका मतलब है अब इन दो cells upper दो cells का fate अलग होगा और लोअर दो सेल्स का फेट अलग हो सकता है. ओके, सो नाउ द फेट इज डिसाइडेड बाय द साइटोसोलिक कंटेंट. मे बी इन दो सेल्स में कोई एक्टोडर्म मेसोडर्म बनाने का फेट हो सकता है, एक्टोडर्म मेसोडर्म, और अपर दो सेल्स एंडोडर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं. सो व्हाट एवर मे बी द थिंग, बट इनका फेट अब सेम नहीं होगा. जो ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन है, इट वॉज फर्स्ट डिस्कवर्ड tunicates. Autonomous specification, it was initially discovered in the tunicates, which is an invertebrate. This is the way by which autonomous specification occur. Mainly cytosolic content alag alag cells mein asymmetric division ki wajah se alag alag cytosolic content ya cytoplasmic determinants hone ke karan cell alag alag decision le paate hain. So this is called as autonomous specification. Here there is no need of any external signal for taking a decision. Autonomous specification, it is a characteristic of invertebrates. Most of the invertebrates hai, jaise mollusks hai, tunicates hai, annelids hai, inme autonomous specification dekha jata hai. Second thing, autonomous specification ke liye already cytoplasmic content hai, transcriptional factors present hai cell mein. Naye transcriptional factor banane ki zarurat nahi hoti hai. That's why ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन करने के लिए एम्ब्रियोनिक जीन एक्सप्रेशन होने की जरूरत नहीं होती है. अनदर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन इज दैट देयर इज नो नीड ऑफ जीन एक्सप्रेशन फ्रॉम द एम्ब्रियो इटसेल्फ. ऑलरेडी जो मदर के जो प्रोटीन्स है, मदर ने कॉन्ट्रीब्यूट किए गए जो एमआरएनए है उनसे बनने वाले जो प्रोटीन्स है वही ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है. ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन एज देर इज नो नीड ऑफ एम्ब्रियोनिक जीन एक्सप्रेशन. जनरली हमने डिस्कस किया है कि एम्ब्रियोनिक जीन एक्सप्रेशन मिड ब्लास्टुला ट्रांजिशन स्टेट में होता है. मिड ब्लास्टुला ट्रांजिशन मीन्स ब्लास्टुला बनते समय, ब्लास्टुला बनने से पहले बट अर्ली मोरूला तक कोई भी एम्ब्रियोनिक जीन एक्सप्रेशन नहीं होता है बहुत सारे स्पीसीज में. एक्सेप्शन इज अ ह्यूमन एंड एक्सेप्शन आर द प्लांट्स, बट मोस्ट ऑफ द जो एनिमल्स होते हैं इनके जीन एक्सप्रेशन, एम्ब्रियो के जीन्स कब एक्सप्रेस होते हैं, मिड ब्लास्टुला ट्रांजिशन में. अब यहाँ पर मिड ब्लास्टुला ट्रांजिशन में एम्ब्रियो के खुद के जीन्स एक्सप्रेस हो रहे हैं उससे पहले ही ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन हो जाता है. सो दैट्स व्हाई वी कैन से दैट इट अकर अर्ली इन अर्ली स्टेज ऑफ द डेवलपमेंट बिफोर मिड ब्लास्टुला ट्रांजिशन. अब स्पेसिफिकेशन अर्ली स्टेज में हो रहा है, इसका मतलब डिटर्मिनेशन भी अर्ली स्टेज में होगा. सो इन ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन ऑर्गेनिजम्स दे शो अर्ली डिटर्मिनेशन ऑल्सो. So these are some of the characteristics of autonomous specification. The most important characteristic of autonomous specification is that prospective potency is equal to prospective fate. Prospective potency, potency means ability to get convert into multiple kinds of cells. एक particular cell कितने अलग-अलग cells में convert हो सकता है differentiation के बाद, specification के बाद या specialization के बाद. So one unspecialized cell can be converted into multiple kinds of specialized cell. Then how many multiple kinds of specialized cells are formed from one unspecialized cell? This is called as potential of that cell. More number of specialized cell bante honge ek particular unspecialized cell se, to potential jyada hoga. Jab number of cells, less number of specialized cell ban rahe particular unspecialized cell se, tab hum keh sakte hai ki potential kam hai. Okay, but yahan par hum discuss kar rahe prospective potency. कि इस पर्टिकुलर सेल में कितनी पोटेंसी है, पोटेंसी उतनी ही है जितनी
वह पर्टिकुलर टाइप का फेट एक्वायर कर सकती है। जैसे जस्ट एक अनालॉगस एग्जांपल लेकर हम समझ सकते हैं कि एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल है, एक्स पर्सन है, एक्स पर्सन में कुछ इंट्रेंसिक थिंग्स ऐसे हैं जो अच्छा टीचर बन सकता है, और फाइनली हमने देखा कि आगे चलकर वो अच्छा टीचर ही बना है। इट मीन्स उसके पास जितना पोटेंशियल था उतना ही वो कुछ लाइफ में बन रहा है, उससे ज्यादा कुछ नहीं बन रहा है। सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज प्रोस्पेक्टिव पोटेंशियल इज इक्वल टू प्रोस्पेक्टिव फेट। इट वॉज फर्स्टली प्रूव्ड इन मोलुस्क में इसे प्रूव किया गया। सो दिस इज द ब्लास्टुला स्टेज एम्ब्रियो ऑफ अ मोलुस्क। यहाँ पर यह कोई सेल है, दिस इज वन ऑफ द सेल, एंड दिस सेल हैज इंट्रासेलुलर कंटेंट। Because of this intracellular content, in future this cell will form trophoblast. इस embryo में यह particular cell है cell X, you can say. इस cell X को आप यहाँ पर भी रखते हैं, आगे चलकर यह cell trophoblast में convert होती है. Okay, so it means this cell has a potential to be a trophoblast. But हमने सोचा कि नहीं, ये सेल यहाँ पर ट्रोफोब्लास्ट में क्यों कन्वर्ट हो रही है, क्योंकि आजू बाजू जो एनवायरनमेंट है, सिग्नल्स है, इसको प्रेशराइज कर रहे हैं। सो व्हाई दिस इंडिविजुअल इज बिकमिंग अ टीचर इन फ्यूचर, आइदर बिकॉज ऑफ एनवायरनमेंट और इंट्रिंसिक थिंग, और इट दिस इंडिविजुअल हैज अ पोटेंशियल ऑफ ओनली दैट थिंग। सो हमने इसको चेक करने के लिए यहाँ से इस सेल को एक्स्ट्रा एनवायरनमेंट में लिया, न्यूट्रल एनवायरनमेंट में रखा, हमें लगा कि कोई इसे प्रेशराइज कर रहा है ट्रोफोब्लास्ट बनने के लिए, तो हमने इस जगह से इसको निकालकर कुछ न्यूट्रल एनवायरनमेंट में रखा। सो वी आर केप्ट इट इन द न्यूट्रल एनवायरनमेंट, वी आइसोलेटेड द सेल एंड वी डेवलप दिस सेल इन न्यूट्रल एनवायरनमेंट एंड फाइनली ऑब्जर्व दैट दिस सेल बिकम ट्रोफोब्लास्ट। ओके, इसका मतलब इस सेल को बनना था ट्रोफोब्लास्ट, और सेल ट्रोफोब्लास्ट ही बन सकती है, बाकी कुछ नहीं बन सकती है। इट मीन्स इसके पास जितना पोटेंशियल है उतना ही ये फेट एक्वायर कर सकती है। दिस इज कॉल्ड एज प्रोस्पेक्टिव पोटेंशियल इज इक्वल टू प्रोस्पेक्टिव फेट, अनलाइक कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे कंडीशनल स्पेसिफिकेशन में ऐसा नहीं होता है। एक्चुअली सेल में कोई सेल है, कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, कोई सेल एक्स है। सो कंसिडर दिस इज द सेल एक्स। This cell X can form a neuron in future. This cell X can form a muscle in future. This cell X can form a connective tissues in future. This cell X can form the epithelial tissues in future. Means cell के पास हर एक tissue बनाने की ability है. This cell has much more potential. यह particular individual doctor बन सकता है, engineer बन सकता है, collector बन सकता है, IPS officer बन सकता है. Anything he can do in life. मीन्स इसके पास बहुत सारा पोटेंशियल है, लेकिन अब ये बनेगा क्या, ये डिपेंड इसके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट पर, ये किस एनवायरनमेंट में रखा गया है। इसको आप आईओएस फॉर्मिंग एरिया में रखेंगे तो अल्टीमेटली ये विल बी अ कलेक्टर। इसको आप ऐसे एनवायरनमेंट में रखेंगे जहां पर बहुत सारे इंजीनियर्स रखते हैं तो अल्टीमेटली इंजीनियर बनेगा। सो ऐसे यहाँ पर एक्सटर्न मेनली कंडीशनल स्पेसिफिकेशन जो एनवायरनमेंट पर डिपेंड रहता है। अब एक्चुअली सेल के पास बहुत सारा पोटेंशियल है, लेकिन फाइनली सेल क्या बनेगी दैट डिपेंड ऑन द एनवायरनमेंट इन विच द सेल इज लाइक। अब इस सेल को न्यूरॉन फॉर्मिंग एरिया में रखेंगे तो यह सेल न्यूरॉन बनेगी, इस सेल को आप मसल फॉर्मिंग एरिया में रखेंगे तो मसल बनेगी, लाइकवाइज कनेक्टिव टिश्यू एपिथेलियल सेल्स आर फॉर्म्ड। बट दिस इज फॉर कंडीशनल स्पेसिफिकेशन, नॉट फॉर ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन। ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन में सेल उतना ही कुछ कर पाती है जितना उसके पास पोटेंशियल है, उससे ज्यादा कुछ नहीं कर पाती है। सो दिस इज वन ऑफ द एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दैट वी हैव टेकन। सो हियर द सेल्स शो द सेम फेट व्हेन दे आर ग्रोन ऑन आर्टिफिशियल मीडियम और ऑन डिफरेंट पार्ट ऑफ द एम्ब्रियो इटसेल्फ। ओके, अनदर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन दैट विल डिस्कस हियर। We can take another example. Another experiment was done in the tunicates. Here we are going to prove prospective potential is equal to prospective fit. So this is a zygote undergo
cleavage and that lead to the formation of 8-celled stage embryo. यहां से कोई 8-celled stage embryo बन रहा है. So once 8-celled stage embryo, there are different kinds of cells are present. ये cell A4.2 है, B4.2 है, ये A4.1 है, ये 4.1 है. यहां पे कुछ cells है, अब carefully देखेंगे तो हर एक cell का जो content है अलग अलग है. ये 4.2 और ये B4.2 इन सेल्स में जो साइटोसोलिक कंटेंट है ये सिमिलर दिख रहा है, सेम कलर से दिखाया गया है. और इन सेल को देखा गया कि आगे चलकर एक तो ये एक्टोडर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं या नर्वस टिश्यू सिस्टम बना सकते हैं. सेल A4.1 जो है एंडोडर्म बना सकती है, नोकॉर्ड का पार्ट बना सकती है. सेल B.41 जो है इसके पास एक फैक्टर है जिसे कहा जाता है मैचो फैक्टर. As this cell is having mature factor in this, it can form in future a tail muscles. आगे चलकर ये cell tail muscles या other muscles बना सकती है. So whatever may be the cell which is having mature factor can form muscle. हमें ये check करना है कि इन cells के पास actually muscle बनाने का ही potential है, कि ectoderm बनाने का potential है या more than this they are having a potential. कि जो cell muscle बना सकती है उसके पास और कुछ potential है क्या? इसके लिए हमने इनको सेपरेट किया, सेपरेशन कर कर अलग अलग न्यूट्रल एनवायरनमेंट में हमने इनको ग्रो किया. सो ऑल दी सेल्स आर सेपरेटली ग्रोन. ए 4.2 वाली सेल्स जो थी इसको सेपरेटली रखकर ग्रो किया, इसने एक्टोडर्म ही बनाया. बी 4.2 थी, इसने भी एक्टोडर्म बनाया. ये 4.1 है, इसने आगे चलकर नोटोकॉर्ड बनाया और एंडोडर्म बनाया जो यहाँ पर बन रहा था. और B4.1 है, इससे मसल और एंडोडर्म और मेसेनकाइमी का पार्ट बन रहा है. इसका मतलब सेल एम्ब्रियो में रहो या सेल को सेपरेट कर कर रखो, जितना इनके पास पोटेंशियल है उतना ही सेल्स एक्वायर कर सकते हैं. ओके, सो दिस इज अनदर एग्जांपल ऑफ प्रोस्पेक्टिव पोटेंशियल इक्वल टू प्रोस्पेक्टिव फेट. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट द ऑटोनॉम स्पेसिफिकेशन इज दैट कंसिडर दिस इज द एम्ब्रियो हैविंग ब्लास्टोमियर्स. जैसे यहाँ पर कोई ट्यूनिकेट का एम्ब्रियो है और कुछ सेल्स है जिन सेल्स में कोई एक पर्टिकुलर फैक्टर है, दिस इज द फैक्टर नोन एज मैचो फैक्टर. आगे चलकर हमने देखा जिन सेल्स के पास मैचो फैक्टर होता है ये आगे चलकर टेल मसल्स बनाते हैं. ओके, इन फ्यूचर दे विल फॉर्म टेल मसल्स. ऐसे कोई दूसरे सेल के पास दूसरा फैक्टर होगा तो ये अब दूसरे सेल्स में कन्वर्ट हो सकते हैं. हमने इन सेल्स को यहां से पिकअप किया और दूसरी जगह रखा. सो दिस सेल्स आर ऑब्टेन फ्रॉम दिस साइट एंड दे आर इम्प्लांटेड हियर. दे आल्सो कंटेन मैचो फैक्टर. यहां पर ये मैचो फैक्टर वाले ही सेल्स है. इवन दूसरे एनवायरमेंट में रखा जाए, ये एक्चुअली मसल फॉर्मिंग एरिया था, यहां पर हमने न्यूरॉन फॉर्मिंग एरिया में इनको रखा. This was muscle forming area and this is the neuron forming area. Okay, so autonomous specification की और एक characteristic है, cells को embryo से आपने isolate किया और दूसरा external environment या दूसरे environment में भी आपने रखा. Environment का इस पर effect नहीं है. Actually ये decision किसके basis पर रख रहे हैं? They are taking the decision in the cytosol on the basis of cytosolic determinant. किस एनवायरमेंट में आपने इसको रखा है ये मैटर नहीं करेगा क्योंकि डिसीजन इंट्रेंसिक है. तो यहाँ पर भी रखने के बाद ये सेल्स आगे चलकर टेल मसल्स ही बनाएंगे. सो इवन आफ्टर कीपिंग देम इन अनदर एनवायरमेंट ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल्स दे एक्वायर द सेम फेट लाइक इनिशियल. ओके, दिस इज अनदर कैरेक्टरिस्टिक अनलाइक कंडीशनल स्पेसिफिकेशन. लेकिन इस कैरेक्टरिस्टिक की वजह से कंफ्यूजन बढ़ जाता है कि एक्चुअली ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन और डिटरमिनेशन जो है स्पेसिफिक सुपरफिशियली सिमिलर दिखने लगते हैं. सो व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इन द डिटरमिनेशन, लेट मी डिस्कस दिस एंड देन वी विल डिस्कस हाउ वी कैन डिस्टिंग्विश ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन फ्रॉम द डिटरमिनेशन. जैसे हमने अभी डिस्कस किया कि ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल्स आप दूसरे एनवायरमेंट में भी रखो तो भी इनिशियल फेट जैसा फेट ही एक्वायर करेंगे. सो लेट मी टेल यू वन एग्जांपल. जैसे इस पर हमने डिस्कस किया ये कुछ सेल है, इसमें एक फैक्टर प्रेजेंट है जिसे हमने मैचो फैक्टर कहा और आगे चलकर यह सेल मसल बनाती है.
इसको आपने यहां से पिकअप किया और यहां पर रखा, यह मसल फॉर्मिंग एरिया था और यह न्यूरॉन फॉर्मिंग एरिया था। यहां पर रखने के बाद भी इस सेल ने टेल मसल का फेट एक्वायर किया इवन आफ्टर कीपिंग इन द डिफरेंट एनवायरमेंट। दिस इज वी आर टॉकिंग अबाउट द अटेनर स्पेसिफिकेशन। डिटर्मिनेशन में भी ऐसा ही होता है, कोई एम्ब्रियो है, सो दिस इज द एम्ब्रियो हैविंग डिफरेंट काइंड्स ऑफ ब्लास्टोमियर्स। So these are this is the area, this is another area, this is another area, and this is a next area. ये कुछ first area है, यहाँ पे second area है, यहाँ पे third है और यहाँ पर fourth है। इस area में जो भी cells है ये muscles बनाते हैं। अब यह cell specified है या determined है, हम कैसे distinguish कर सकते हैं? Obtain these cells, इन cells को obtain करो, और ये कोई neuron forming area है, इस एरिया में इन सेल्स को इम्प्लांट करो। यहाँ पर यह सेल इम्प्लांट करने के बाद न्यूरॉन बनाते होंगे, तो इसे कहा जाएगा, इस मींस सेल का एनवायरनमेंट चेंज हो गया तो सेल फेट चेंज करती है। इसका मतलब सेल अब तक कंफर्म कमिट नहीं हुई थी, डिटरमाइन नहीं हुई थी, बट ऐसा हो कि यहाँ से अपने सेल पिकअप किया और यहाँ पर रखने के बाद भी, न्यूरॉन के एरिया में रखने के बाद भी इनिशियल ही फेट एक्वायर कर रही है, मसल ही बन रही है। इसका मतलब सेल में डिटर्मिनेशन हो चुका था। अब इससे ऐसा लगता है कि डिटर्मिनेशन और ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन सेम है। ओके, सो हाउ कैन वी डिस्टिंग्विश वेदर सेल दे आर ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड और डिटरमाइंड? डिस्टिंग्विश करने के लिए ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल्स का फेट आप रिवर्ट कर सकते हो। सो हियर फॉर reverting fate you have to change the cytosolic determinant. Only by changing position or environment of cell, fate will not be changed in autonomously specified cells. आपको इस सेल का डिटर्मिनेशन हुआ है या स्पेसिफिकेशन ही हुआ है ये चेंज चेक करना है। जैसे आपने इस सेल से मैच्योर फैक्टर हटा दिया और आपने इस सेल को यहां पर रखा विदाउट मैच्योर फैक्टर, अनदर काइंड ऑफ फैक्टर इज देयर। अब यह सेल में कन्वर्ट हो रही है ना कि टेल मसल में कन्वर्ट हो रही है। सो सेल फॉर्मिंग टेल मसल आफ्टर रिमूवल ऑफ मैच्योर फैक्टर, इट मींस सेल हैज नॉट स्टिल डिटरमाइंड। मैच्योर फैक्टर हटाने के बाद सेल का फेट चेंज हो रहा है, मींस इंट्रिंसिक फैक्टर आपने हटाया तो सेल का फेट चेंज होता हो तो हम कहेंगे ये ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल थी, डिटरमाइंड नहीं थी। बट ऐसा हो कि मैच्योर फैक्टर हटाने के बाद भी इस सेल ने न्यूरॉन के एरिया में रखने के बाद भी टेल मसल का ही फेट एक्वायर कर सकती है। इसका मतलब क्या, मैच्योर फैक्टर हटाने के बाद भी सेम फेट आ रहा है, इसका मतलब सेल ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड नहीं है तो डिटरमाइंड है। ओके, सो ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल को डिटरमाइंड सेल से डिस्टिंग्विश करने के लिए उसकी इंटरनल फैक्टर्स को आप चेंज कर देखो, डिलीट कर देखो, या आप यहाँ से कुछ सेल लो, नॉर्मल सेल, यहाँ मैच्योर फैक्टर इंजेक्ट करो और देखो कि एक्चुअली स्पेसिफिकेशन हुआ है या डिटरमिनेशन हुआ है। अब इस सेल में आपने मैच्योर फैक्टर इंजेक्ट किया, ये सेल नॉर्मली एक्चुअली बन रहे थे न्यूरॉन, बट मैच्योर फैक्टर इंजेक्ट करने के बाद ये सेल बन गए मसल। इसका मतलब कुछ डिटरमिनेशन नहीं हुआ था, बट आपने मैच्योर फैक्टर इंजेक्ट करने के बाद भी ये सेल इनिशियल फेट एक्वायर करती हो तो हम कह सकते हैं कि डिटरमिनेशन हुआ था। ओके, सो दिस इज द वे टू डिस्टिंग्विश ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन फ्रॉम डिटरमिनेशन। ओके, ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन के और एक कैरेक्टरिस्टिक है, ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन में डेवलपमेंट के लिए हर एक सेल का इंपॉर्टेंस होता है। सो एक्चुअली ऑर्गेनिज्म इज डेवलप्ड इन द फॉर्म ऑफ स्मॉल टाइल्स ऑफ द सेल्स। टाइल्स मीन्स इंडिविजुअल सेल, हर एक सेल किसी ना किसी टिश्यू या किसी ना किसी ऑर्गन के फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट होती है।
if we remove a particular cell, if we remove a patch of particular cell, finally an entire organism cannot be formed. कुछ पार्ट और कंप्लीट ऑर्गेनिज्म नहीं फॉर्म होते हुए कुछ पार्ट मिसिंग होता है, कुछ सेल्स और कुछ टिश्यूज गायब होते हैं, कुछ ऑर्गन्स नहीं बन सकते हैं। इसका मतलब ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड ऑर्गेनिजम्स में कुछ सेल्स जिनको हम हटाएंगे उनसे बनने वाले कंपोनेंट्स कंप्लीट बन नहीं सकते। दिस टाइप ऑफ डेवलपमेंट इज कॉल्ड एज मोज़ेक डेवलपमेंट। सो ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन शोज मोज़ेक डेवलपमेंट। जैसे यहाँ पर कोई एक सेल है, दूसरी एक सेल है, और ये तीसरी सेल है, चौथी सेल है, फोर सेल स्टेज एम्ब्रियो है। अब फोर सेल स्टेज एम्ब्रियो को भी कंप्लीटली आप डेवलप करें तो यहाँ पे एक कंप्लीट लार्वा बनता है। सो देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ कंप्लीट लार्वा। बट यहां से आपने किसी सेल नंबर टू को आपने निकाल दिया, डैमेज किया। So you have only cell 1, cell 3 and cell 4 in the embryo. If we observe, there is a formation of incomplete larva. It means jo cell 2 se banne wale part hai missing hai. Kyunki uska kaam cell 1, 3 or 4 ne compensate nahi kiya. So yahan pe entire organism banane ke liye har ek cell important hoti hai. Without each and every cell, entire organism cannot be formed. Means complete organism banne ke liye har ek cell ka importance hota hai. So it is developed in the form of tiles of cells. Ek mosaic hota hai organism. Okay. Another way, yahan se apne cell number 2 na nikalte hue, yahan se apne cell number 1 nikala, cell 2 hai, cell 4 bhi hai, aur cell 3 bhi hai. Phir bhi yahan par incomplete larva ban raha hai. It means second number ki cell to important thi complete larva banane ke liye, first number ki bhi important hai. Har ek cell ke liye aap aisa kar sakte ho. So just mosaic development means what? Ki ek cell hatane ke baad jo neighboring cells hote hain, jo cell hatai gayi hai usko compensation nahi kar sakte hain, uski jagah nahi le sakte hain. Kyunki nahi jagah kyun nahi le sakte hain? Kyunki इसमें A प्लस B ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर थे, इसमें B प्लस C ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर है, इसमें D प्लस C ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर है, इसमें E प्लस D है। इस मींस चार जो सेल्स थे हर एक के पास एक यूनिक सेट ऑफ ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स थे, क्योंकि B और C का कॉम्बिनेशन था इसी सेल में, बाकी किसी भी सेल में B और C का कॉम्बिनेशन नहीं है। अब इस सेल को हटाएंगे तो B और C के कॉम्बिनेशन से जो जीन एक्सप्रेस होने चाहिए थे वो नहीं होंगे और उससे बनने वाले पार्ट नहीं बनेंगे, और बाकी सेल्स में बी और सी एक्सप्रेस ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर नहीं है, इस वजह से उनमें कंपनसेशन करने की एबिलिटी नहीं है। ओके, सो ऑटोनो स्पेसिफिकेशन की और एक कैरेक्टरिस्टिक है, इट शोज मोज़ेक डेवलपमेंट। सो दिस इज अबाउट ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन। ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन के बारे में हमने इस लेक्चर में डिस्कस किया है। सो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स in the autonomous specification that you have to remember. First, autonomous specification depends on cytoplasmic determinants. Second, here prospective potency is equal to prospective fate. There is no need of embryonic gene expression. एम्ब्रियोनिक जीन एक्सप्रेशन की जरूरत नहीं होती है, इट अकर अर्ली इन डेवलपमेंट। हियर देयर इज अ मोज़ेक डेवलपमेंट। और ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन को आप डिटर्मिनेशन से या ऑटोनॉमसली स्पेसिफाइड सेल्स को आप रिवर्ट कर सकते हो बाय चेंजिंग द इंट्रिंसिक फैक्टर, नॉट बाय चेंजिंग द पोजिशन ओनली। ओके, सो टू रिवर्ट द फेट यू हैव टू चेंज द इंट्रिंसिक फैक्टर। So these are the important things related to autonomous specification. We'll stop here and see you in the next video with a new topic like a conditional specification or syncytial specification. So don't forget to subscribe our channel, that is IBS Academy on YouTube.
to get more number of videos related to life sciences, which are required for preparation of different type of competitive examinations like CSR NEET, JAMA IIT, या अदर कोई एग्जाम्स हो, डीबीटी जेआरएफ हो, आईसीएमआर हो, गेट एग्जामिनेशन हो या सेट एग्जाम्स हो, हर एक एग्जाम के लिए यह लेक्चर या वीडियोस इंपॉर्टेंट है. ओके, सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.